हेलो दोस्तों, जैसा आप देख रहे हैं आपके सामने एक पैकेज रखा है। आपका स्वागत है खान ऑनलाइन चैनल में। और अभी हम लोग एक अनबॉक्सिंग शूट कर रहे हैं। ठीक है, तो आप देखिए, मैं आपके सामने अनबॉक्स करता हूँ। मैंने एक प्रोडक्ट मंगवाया है। ये देखिए आपके सामने एक ये प्रोडक्ट आपको दिख रहा होगा। इसका नाम है लॉजिटेक मल्टी डिवाइस कीबोर्ड। ठीक है, अगर आप देखेंगे सामने तो ये कुछ इस तरह का कीबोर्ड है। ठीक है, अमेज़ॉन से ये मैंने मंगाया है। आपको प्राइसिंग दिख रही होगी यहाँ पे। ये अराउंड 2195 का है। अभी जल्दी से प्रोडक्ट अनबॉक्स करते हैं। यहाँ पे देखिए एमआरपी क्या आ रही है। 3295 की एमआरपी है। और प्रोडक्ट की जो पैकेजिंग डेट है ये मार्च 2022 की लेटेस्ट पैकेजिंग है। ठीक है, फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं। ये देखिए बॉक्स के अंदर ये कुछ ऐसा निकल रहा है प्रोडक्ट। ठीक है, और काफ़ी भारी पैकेट है ये। इसके अंदर ये निकला है आपका कीबोर्ड, और दिस इज़ मैनुअल। और बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है। तो लेट्स देख लेते हैं कि ये फर्स्ट इंप्रेशन क्या है इसके। मल्टी डिवाइस कीबोर्ड है जैसा कि हमें मालूम है। ये देखिए इसमें इस तरीके से हिंजेस बने हुए हैं। इसको और अनरैप कर लेते हैं। ये देखिए ये एग्जैक्ट इसकी लुक है। और पीछे यहाँ पे ये ऑन ऑफ बटन है। आप ये देखिए यहाँ पे पावर ऑन ऑफ बटन है। ये इसके रखने के लिए काफ़ी भारी है। अगर मैं एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड से बात करूँ, मेरे पास एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड पड़ा हुआ है जो मैं आपको दिखा देता हूँ। दिस इज़ अ फुल साइज़ कीबोर्ड। आप ये देखिए एक फुल साइज़ कीबोर्ड है। मुझे एक वायरलेस मल्टी डिवाइस कीबोर्ड चाहिए था, जिसके लिए मैंने ये लिया है। और आप देखिए साइज़ का डिफरेंस देखिए ज़रा। ठीक है, अगर मैं सिर्फ इसमें न्यूमेरिक कीपैड नहीं है, तो अगर आप कीज़ की बात करेंगे ना, तो कीज़ का स्ट्रक्चर, मैं कहूँगा कीज़ का साइज़ देखिए आप, ऑलमोस्ट सेम है कीज़ का साइज़। इसकी जो कीज़ जो है ये थोड़ी सी ना सर्कुलर हैं। और मुझे सबसे ज़्यादा जो फील हो रहा है यहाँ पर कि ये कीज़ अगर मैं इससे कंपेयर कर रहा हूँ तो ये काफ़ी मतलब ऐसा नहीं लग रहा कि ये कॉम्पैक्ट साइज़ कीबोर्ड है। सिर्फ इसमें जो मिसिंग पार्ट है दैट इज़ द न्यूमेरिक कीपैड। ठीक है, बाकी इसमें कुछ कंट्रोल्स हैं स्पेसिफिक, और मैं डिटेल इसका कंपैरिजन डालूंगा। इसमें ख़ास बात बता देता हूँ कि इसमें ये मल्टी डिवाइस कीबोर्ड है। एक साथ आप 3 डिवाइस इसमें कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, ये जॉक डायल टाइप आपको जो दिया हुआ है इससे आप कंट्रोल कर पाएंगे। विंडोज़ और आईओएस दोनों तरह के आप डिवाइसेस में कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से कनेक्ट करने का ऑप्शन है देखिए, पीसी और आईओएस का। ठीक है, ये ब्लूटूथ का साइन है। कनेक्ट होगा तो ब्लूटूथ का साइन आएगा। मैं कनेक्ट करके जल्दी से आपको दिखाता हूँ उसे। अपने टीवी से कनेक्ट करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये काम करेगा। ये देखिए इसको पहले हम ऑन कर लेते हैं। ऑन करने के लिए हमें पहले इसे स्लाइड करना पड़ेगा। इसमें बैटरीज देखिए पहले से इसमें लगी हुई हैं, ये निकालना पड़ेगा और ये ऑन हो जाएगा। ये लगा दी हमने बैटरी। दो आप ट्रिपल ए साइज़ की बैटरी है। ठीक है, और यहाँ मैं इसे ऑफ कर दे रहा हूँ, लगा दे रहा हूँ वापस। स्लाइड कर दीजिए और यहाँ पे ऑन ऑफ बटन है ये। ठीक है, तो ये ऑन कर दिया है। ये लाइट आ गई। अब ये देखिए, अब इसे हम आपके सामने लाइव जो है टीवी से कनेक्ट करते हैं अभी। ये देखिए यहाँ मैंने ये लाइट दबा दी है। ये पीसी एंड्रॉयड वाली लाइट जल गई है, वहाँ पे ये सर्च कर रहा है। ये देखिए आप देख सकते हो, मैं यहाँ पर हमारा जो कीबोर्ड है ये दिखा रहा है। कीबोर्ड 480 आ रहा है। ठीक है, अभी मैं इसको पेयर कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए पेयरिंग लाइट ब्लिंक हो रही है। ये
इसको पेयरिंग मोड पे डाल दिया। ये पेयरिंग रिक्वेस्ट ले रहा है अभी। ये कह रहा है टाइप 111282 एंड देन एंटर। अब ये कनेक्ट हो गया है। अभी हम इसे एज एन एक्सेसरी यूज़ कर सकते हैं। सो मैं वापस जाके आपको इस पर टाइप करके दिखाता हूँ। देखिए अब आप यहाँ पे देखेंगे तो ये एज एन एक्सेसरी ये कनेक्टेड है। ये कीबोर्ड में नाम आ रहा है, पर आप देखिए यहाँ पे कनेक्टेड है ये सबसे ऊपर। ठीक है, तो अभी मैं आपको इससे टाइप करके दिखाता हूँ। ठीक है, YouTube। अभी ये मेरे टीवी से कनेक्टेड है और ये देखिए ये कनेक्ट हो गया। और इसके बाद मैं अगर एंटर प्रेस करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली ये वीडियो प्ले हो जाएगा। पूरा सनसेट दिख रहा है पूरा। मैं बैक चला गया वापस। ठीक है, और ये आपको मैंने सिंगल डिवाइस एक कनेक्ट कर दिया है। ये देखिए दूसरा मैंने डिवाइस एक मोबाइल फ़ोन था वो मैंने कनेक्ट कर लिया। देखिए कीबोर्ड 480 लिखा रहा है। इस तरीके से यहाँ पे आप डॉक में लगा सकते हैं, ऐसे लगा सकते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन या टैबलेट लगा सकते हैं। ठीक है, ये मैंने कनेक्ट कर लिया है आपके सामने। ठीक है, मेरा टीवी कनेक्टेड है नंबर 1 पे। अगर मुझे टाइप करना है नंबर 1 पे तो मैं नंबर 1 पे क्लिक करूँगा। ठीक है, मेरा टीवी कनेक्टेड है। नाउ इफ़ आई एम गोइंग टू प्रेस एनीथिंग इट विल वर्क फ्रॉम हियर। ये देखिए मेरा यहाँ पे इसमें टीवी कनेक्ट हो गया है। तो ये काम कर रही हैं कीज़ इसकी। ठीक है, इस तरीके से। और ये मैं माउस से यहाँ पे ऑपरेट कर सकता हूँ। ठीक है, पूरा पीसी। और ये कीबोर्ड से मेरा कनेक्टेड है। अब अगर मुझे यहाँ पे चेंज करना है अपना डिवाइस तो मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे सिर्फ ये एक डायल प्रेस करना है। अब ये मेरा जो फ़ोन है इस पर कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और फिर मैं यहाँ पे टाइप कर सकता हूँ। अगर मैं कुछ भी टाइप करूँगा तो वो यहाँ पे मेरा ये काम करेगा। ठीक है, सो एक बार ये देखिए मैंने कीबोर्ड अभी देखिए सेकंड पे कर रखा है। सेकंड पे मेरा मोबाइल फ़ोन ये कनेक्टेड है। लेट्स सपोज़ आपको ईमेल राइट करनी है, आप अपने यहाँ से ईमेल आईडी टाइप करिए। अभी देखिए मैं ये टाइप कर रहा हूँ और यहाँ से मैंने अपना सेलेक्ट कर लिया है इसे। जाके ये ईमेल आईडी मेरा सेलेक्ट हो गया है। सब्जेक्ट टाइप करना है, सब्जेक्ट में मैं जाके कुछ भी लिख दूँगा। ठीक है, अब मुझे मेल टाइप करनी है, आराम से मैं मेल टाइप कर सकता हूँ। ठीक है, आप देखिए मेरे कीबोर्ड से कनेक्टेड है ये। सो ये इसका फ़ायदा है और इसमें आप 3 डिवाइस तक कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये उन लोगों के लिए है, थोड़ा रिव्यू माफ़ी चाहूँगा लंबा हो गया। ये उन लोगों के लिए है कीबोर्ड जो लैपटॉप यूज़ करते हैं, टैबलेट यूज़ करते हैं और मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं, स्मार्ट टीवी यूज़ करते हैं। मल्टीपल डिवाइसेस के लिए उनको बहुत सारे कीबोर्ड यूज़ करने पड़ते हैं, तारों का झंझट हो जाता है। जैसे आप देख सकते होंगे अभी मैं मल्टीपल डिवाइसेस यूज़ कर रहा हूँ और एक मेरा जो कीबोर्ड है ऑलरेडी रखा हुआ है। तो मेरे कई बार इस वजह से जो है डिवाइसेस टूट जाते हैं, गिर जाते हैं। तो ये एक सॉल्यूशन जो मैं काफ़ी दिनों से ढूंढ रहा था। सो ऑल्दो इसमें और बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, लॉजिटेक के भी आते हैं और भी अलग ब्रांड्स के आते हैं, अलग अलग तरह के आते हैं। बट पर्सनली फ़िलहाल मुझे सबसे ज़्यादा जो सूटेबल लगा अपने लिए वो यही लगा। ऑल्दो ये बहुत भारी है, साइज़ अगर मैं बात करूँ तो। आप यहाँ ये देखिए एक स्टिकर लगा हुआ है इंस्ट्रक्शंस के लिए। आपको हटाना हो तो आप हटा सकते हैं, मैं फ़िलहाल नहीं हटाऊँगा इसे, ये बहुत सारी इंस्ट्रक्शन है। तो रिव्यू काफ़ी लंबा हो गया। बाकी मैं इसको कुछ दिन यूज़ करने के बाद ये अनबॉक्सिंग था। इसका प्राइस मैंने आपको बता ही दिया, फिर से एक बार देख सकते हैं वहाँ पे। मैं आपको दिखा देता हूँ स्क्रीन पे, एक सेकेंड। ये मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया था तो अराउंड 2195 का अभी प्राइस चल रहा है और इससे कम या ज़्यादा भी मिल सकता है। मैं लिंक दे दूँगा आपको डिस्क्रिप्शन में। और इससे रिलेटेड कोई भी और सवाल होंगे, देखो ये आपके
वायरलेस और ब्लूटूथ तो है ही, एप्पल डिवाइसेस में भी चलेगा, एंड्रॉयड में भी चलेगा, पीसी में, मैक में, सब पे चलेगा ये, हर तरह के डिवाइस पे चलेगा जिसमें भी ब्लूटूथ है। ठीक है, तो आप इसे बहुत तरीके से यूज़ कर सकते हैं, मल्टीपल वेज है, बहुत कन्वीनियंस है यूज़ का, प्राइस जस्टिफाइड है, लॉजिटेक की ब्रांडिंग है। ठीक है, और जो कीज़ का स्पेस है टाइप करने में, मुझे अभी तक तो कुछ नहीं लगा इनिशियल इंप्रेशन में, बाकी मैं टाइपिंग एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करूँगा आपको, बट मुझे देख के तो लग रहा है कि ज़्यादा प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, और मैं और भी इस तरह के रिव्यूज़ लाता रहूँगा। सो अगर आपको रिव्यू अच्छा लगा हो, कुछ सवाल हो, कमेंट करिए, चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।